नमस्कार। अगर किसी के कान में दर्द रहता है या कान बहता है या कानों में कोई आवाज़ें आती हैं, उसको आप एक्यूप्रेशर में सीड थेरेपी से कैसे ठीक करेंगे? आपको करना क्या है, मेथी दाना लेना है, पेपर टेप पे इस तरीके से लगाना है और स्मॉल फिंगर के मिडल जॉइंट पे ये ऐसे लगाना है, इस तरीके से। ये आपको दोनों हाथों में लगाना है, स्मॉल फिंगर के मिडल जॉइंट पे इस तरीके से लगाना है। फिर पेपर टेप पे मेथी दाना लगाना है इस तरीके से। ये अंगूठे पे यहाँ इस पॉइंट्स पे लगाना है, जॉइंट से ऊपर। ये दोनों साइड लगाना है इस तरीके से। इसको आप 12 से 15 घंटे लगा के रखिए। जो आपकी कान की समस्या है, जैसे कानों में आवाज़ें आना, जिसको टिनाइटिस बोलते हैं, और कान बहना या कान में दर्द रहता है, वो आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।